नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो नीलाजमा सिरप का रिव्यू। दोस्तों, नीलाजमा सिरप बेस्ट कफ एक्सपेक्टोरेंट है, खांसी के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये बहुत फेमस है। ये बलगम वाली खांसी के इलाज की स्पेशल दवा है। ये बेस्ट कफ एक्सपेक्टोरेंट है। ये न्यूक्लियस लाइफ साइंस का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये आकर्षक ऐसे 100 ml की बोतल में आता है। आकर्षक ऐसे कार्टून में आता है। वाइट और ग्रीनिश कलर के कार्टून में आता है। लेबलिंग बढ़िया है। दोस्तों, इजी टू यूज़ और इजी टू ट्रैवल है। ये लोगो देखिए यहाँ पे, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल न्यूक्लियस लाइफ साइंस का नीलाजमा कप एक्सपेक्टोरेंट खरीदा है। दोस्तों, ये बहुत फ़ायदेमंद है। ये डिलीशियस फ्लेवर में आता है। टेस्ट और फ्लेवर दोनों एक्सीलेंट है। ब्रिलियंट ब्लू और टार्टाजिन सुपरा कलर में है। सबसे हटके कलर का एक कप सिरप है। दोस्तों, ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। इसकी कॉस्ट है सिर्फ 54 रुपीज़ फॉर 100 ml। जानते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों, कंपोजिशन जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। इसमें एम्ब्रोक्सोल, टर्बुटालिन, गुआफेंसिन और मेंथोल। टर्बुटालिन ब्रोंकोडायलेटर है। एम्ब्रोक्सोल म्यूकोलाइटिक है। गुआफेंसिन बेस्ट कफ एक्सपेक्टोरेंट है। मेंथोल कूलिंग इफेक्ट के लिए जाना जाता है। ये प्रोडक्टिव कफ, बलगम वाली खांसी, अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन का कफ, स्मोकिंग की वजह से आने वाला कफ के इलाज की बेहतरीन दवा है। मात्रा है बड़ों में सिर्फ 10 ml दिन में से 3 बार और बच्चों में हाफ डोज। इसे डॉक्टर की सलाह से लेना है। अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। कफ की वजह से आने वाली चेस्ट कंजेशन से भी राहत देता है। बच्चे और बड़ों की ये पसंद है। बलगम जल्दी बाहर निकलता है। बलगम की वजह से होने वाली सिर दर्द और मतली दूर करता है, इसलिए बलगम को चेस्ट में जमने ना दें। दोस्तों, अगर आपको वीडियो थोड़ा बहुत पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।